अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकात। जी अल्हम्दुलिल्लाह असीं जिस तरह मुतासिरीन सैलाबज़गान खास तौर पर जलालपुर पीर वाला इस कुर्बो जवार के अंदर पहुंचे हैं जनाब मोहतरम सर मुहम्मद खालिद साहब और उन्होंने फैमिली की तरफों तो फैमिली को अल्हम्दुलिल्लाह असीं राशन तो पहुँचाया, लेकिन इन्होंने घर की सूरत हाल कुछ इस तरह है कि 3 कमरे सन, 3 के 3 ही गिर चुके। बाबा जी साडे नाल मौजूद ने, दसदे ने कि बेटा इन्नी भी साडे विच इस्तादात नहीं कि घर का वाशरूम भी बना सकीए, तो इस टाइम बेयारो मददगार असीं बैठे हैं। बाबा जी की सूरत हाल है? कोई सूरत हाल खत्म थी गई जी जी लैटरिन नहीं बढ़ा सकते, सब को ये तंबू चाहिए, ये तंबू लाना बस। इंशाअल्लाह अल्लाह रब्बुल आलमीन इन्हां दे हाल ते रहम फरमाए जी। ए मच्छर दी सूरत हाल है, बाकी अल्हम्दुलिल्लाह मच्छरदानी और मच्छर दी दवाई मेडिसिन वगैरह वो दी है, नाल राशन भी दिता, आटा भी दिता। अल्लाह पाक कबूल मंजूर फरमाए। मिल गया जी मुकम्मल राशन? हाँ जी मिल गए, मिल गया। अल्लाह ताली याद मुराद राज करे, मेहरबानी होना जाए भेजे, अल्लाह उन्हें बच्चे दी याद मुराद राज करे, जित पैर होने उतना ही खैर हो। आमीन जज़ाकुमुल्लाह।